हेलो दोस्तों, स्वागत है इस नए वीडियो में। दोस्तों इस वीडियो में बात करने वाला हूँ आरआरबी एनटीपीसी टाइपिंग टेस्ट के बारे में। जो टाइपिंग टेस्ट हुआ है लेवल 2 और लेवल 5 का, उसमें से बहुत सारे छात्रों का बवाल देखने को मिल रहा है। ये बवाल इस बात का है कि उनका कहना है कि टाइपिंग में मिसकंडक्ट हुआ है। टाइपिंग में मिसकंडक्ट हुआ है, इसके रिगार्डिंग छात्रों को बहुत सारे रेलवे को मेल जा रहा है। रेलवे को ये लोग मेल कर रहे हैं इसके रिगार्डिंग कि मुझे मिसकंडक्ट हुआ है, फिर से एग्ज़ाम को सभी शिफ्ट को एग्ज़ाम को कैंसिल किया जाए और फिर से रीशेड्यूल किया जाए। ठीक है? तो चलिए इस वीडियो में बात करते हैं कि क्या सभी एग्ज़ाम को कैंसिल करना संभव है? क्या सभी एग्ज़ाम कैंसिल हो सकता है? और अगर अगर फर्स्ट शिफ्ट का जो कैंसिल हुआ है, उसका कब तक मतलब एग्ज़ाम लिया जाएगा? ठीक है? और अगर आंसर की जारी करेगा तो कब तक करेगा, करेगा भी या नहीं? तो चलिए इस वीडियो में बात करते हैं। चैनल पर नए होंगे तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। ठीक है, चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आप देख सकते हैं नोटिस ऑन कैंसिलेशन ऑन फर्स्ट शिफ्ट का एग्जामिनेशन ऑफिशियली कैंसिल हो गया है। देख सकते हैं टेक्निकल रीजन के वजह से रीजन दिया गया है टेक्निकल। क्या ऐसा कारण हुआ कि इतना बड़ा एग्जाम में आरआरबी एनटीपीसी का एग्जाम हो रहा है और टेक्निकल रीजन आ रहा है? जो छात्र को रिपीट होने में मैटर आ रहा था, ऐसा कोई ऑप्शन दिया ही नहीं था। ठीक है, और वहीं पे सेकेंड शिफ्ट वाले बच्चों, उनका भी ये प्रॉब्लम आ रहा है। उनका प्रॉब्लम क्या है कि उनको भी दावा किए कर रहे हैं कि मेरा एग्जाम भी कैंसिल कर दिया जाए, रीशेड्यूल किया जाए। ठीक है, इनका तो फर्स्ट शिफ्ट वालों का तो रीशेड्यूल होगा ही। अब उनका कारण क्या है सेकंड शिफ्ट वालों का, उनका कंप्लेन करने का, कि उनका ये कंप्लेन है कि उनको मिसकंडक्ट किया गया। किया गया किसके द्वारा? इंस्ट्रक्टर के द्वारा। इंस्ट्रक्टर ने गलत इंस्ट्रक्शन दिया उनको कि ये करना है, वो करना है, ये करना है, जबकि वो नहीं करना था। ठीक है, क्योंकि उनको उनके शिफ्ट में ऐसा कोई दिक्कत ही नहीं था, लेकिन उनके द्वारा इंस्ट्रक्शन दिया गया कि ये कीजिए, वो कीजिए, ये मत कीजिए, वो मत कीजिए। इसके द्वारा बच्चों को गलत गलत निर्देश दिया गया और वो गलती कर दिए और उनका पेपर बहुत ही खराब गया। ठीक है, और नोटिफिकेशन में साफ साफ मेंशन था कि एग्ज़ाम ख़त्म होने के बाद भी आप टाइपिंग कर सकते हैं, मतलब अति समय खत्म होने के बाद भी आप टाइपिंग कर सकते हैं। इसी तरह बहुत सारे छात्रों का कर सकते थे, इंस्ट्रक्शन ने सबका गलती कर दिया। ठीक है, तो छात्र तो इंस्ट्रक्शन को ही फॉलो करेंगे ना। इंस्ट्रक्टर एग्जाम में क्यों दिया जाता है कि आप अच्छे से इंस्ट्रक्ट कीजिए बच्चों को, और जिनको नहीं आता है उनको बताइए। तो ये लोग खुद गलती करवा रहे हैं, तो इसका जिम्मेवारी कौन लेगा? ये तो सीधा सीधा रेलवे बोर्ड को जाता है, इसमें बच्चों का गलती कहाँ है? ठीक है, और बहुत सारे बच्चे तो ये बोल रहे हैं, जबकि सही है कि 3 साल से मेहनत कर रहे थे। और मेरे बहुत सारे बच्चों से बात हुआ, बोले कि 3 साल से मेहनत कर रहे थे, मेरा सब मेहनत 10 मिनट के इंस्ट्रक्शन में, गलत इंस्ट्रक्शन के कारण मेरा मेहनत पूरा बर्बाद हो गया। सही बात है। तो ये बोर्ड को सोचना चाहिए कि इन लोगों का भी एग्ज़ाम कुछ करना चाहिए, होगा ही, क्योंकि सीसीटीवी ये सब लगा हुआ रहता है। ठीक है, तो जांच पड़ताल चलेगी, उसके बाद होगा ही। और कई सारे छात्र अच्छा भी किए हैं वहीं सेकंड शिफ्ट में। जैसे टाइपिंग तो ईजी था ही, टाइपिंग तो आप लोग जानते हैं कि ईजी था। ठीक है, बहुत सारे बच्चों से बात किया तो 2200 की स्ट्रोक मारे, ढेरे कई सौ मारे, बहुत सारे 1700 की स्ट्रोक मारे। ठीक है, किसी किसी का 1495, 1498 है। तो इसका मतलब ये हुआ कि कुछ कुछ सेंटर पे गलती हुआ है इंस्ट्रक्टर के द्वारा, कुछ कुछ सेंटर पर सही से गया है। ठीक है, देखिए ये तो नहीं कह सकते कि सेकंड शिफ्ट का कैंसिल होगा या नहीं, क्योंकि कैंसिल होना बहुत ही मुश्किल है। ठीक है, बहुत कम चांस है कि आपको कैंसिल होगा, लेकिन आप लोग मेल करते रहिए बोर्ड को, मेल करते रहिए, बताते रहिए उसको कि ये मतलब प्रॉब्लम है। कहीं जांच बैठेगी, अगर जांच बैठी तो हो सकता है कि एग्ज़ाम आपका कैंसिल हो। उसके लिए आपको मेल करते रहना है, बोर्ड को परेशान करते रहना है। ठीक है, और फर्स्ट एग्ज़ाम वालों का जिनका शिफ्ट कैंसिल हुआ, उनका कब तक एग्ज़ाम होगा? ठीक है, उनका एग्ज़ाम होगा, उसके 10 दिन पहले फिर से नए सीट दिया जाएगा और 4 दिन पहले नया एडमिट कार्ड जारी किया जाएगा। पहले वाला पे नहीं होगा, हो सकता है कि पहले वाला पे हो, लेकिन नया से फिर आएगा। ठीक है, अभी देखिए, अभी बात हो गया कि कब होगा आपका एग्ज़ाम। तो एग्ज़ाम की बात रह गई, तो अभी ग्रुप डी का भी एग्ज़ाम चालू हो गया है। ग्रुप डी का एग्ज़ाम स्टार्ट हो गया है 17 अगस्त से, और 25 अगस्त तक चलेगा। 25 के बाद फिर से सेकेंड फेज का भी कर दिया, वो मैं अगले वीडियो में लाऊंगा। सेकेंड फेज का भी मतलब रिलीज कर दिया है। ठीक है, तो ग्रुप डी का 27 से 28 को खाली है, 27 से 28 को खाली है, 27-28 अगस्त को। तो हो सकता है कि आपका जो नोटिस है एग्ज़ाम का 16 अगस्त को जारी किया जाए। ठीक है, और 10 दिन आपको समय दिया जाए और 28-27 को आपका
लिया जाए टाइपिंग टेस्ट। और नहीं तो एक और ऑप्शन है कि गुवाहाटी जोन का अभी तक एग्ज़ाम नहीं हुआ है, गुवाहाटी जोन का एग्ज़ाम हो गया है, ठीक है, तो हो सकता है कि उनका रिजल्ट देने के बाद उनका भी टाइपिंग टेस्ट आपके साथ ही लिया जाए, जो कि 10 सितंबर को लिया जा सकता है, क्योंकि 8 सितंबर तक सेकेंड फेज का एग्ज़ाम चलेगा और 10 सितंबर को आपका हो सकता है कि उनके साथ ही आपका टाइपिंग टेस्ट हो, ताकि आसानी से उनको ले लिया जा सके। ठीक है, तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही।